Assalamu alaikum. Very happy good morning, students, to all of you. How are you all? Hope you will be fine there. Jim Bashra, can you hear my voice? Is it clear to all of you? It's Jim Bashra. Can you hear my voice, Jim Bashra? जी मुबशा, आवाज आ रही है? पहले मुबशा मुझे क्लियर कर दें, राइट कंप्लीट सेंटेंस सेट. यस मैम, आई कैन हियर योर वॉइस क्लियरली. मुबशा, आर यू लिसनिंग माय वॉइस? देन यू हैव टू राइट हियर. यस मैम, आई कैन लिसन योर वॉइस क्लियरली. इज माय वॉइस क्लियर टू यू मुबशा? Yes, dear. You tell me. Mubashra, complete sentence likhein. Yes, ma'am. I can hear your voice clearly. फिर मुझे पता चलेगा कि आप किस चीज का yes, ma'am लिख रही हैं. I can hear clearly. ठीक आवाज आ रही है. आवाज ठीक जा रही है. जी इसके लिए यार, उसको यार आपने पहले क्या किया था?
जी वालेकुम अस्सलाम जी क्लास यस्टरडे वी वर रीडिंग एंड लर्निंग मोर आई थिंक व्हाट इज बेसिकली मेमोरी और आपकी जी
Can't you find where it is happening? Ji, can you hear me right now, Sitra? Yes, Sitra, can you hear me now? Okay, good. Thank you. Okay, we are just discussing about the memo writing. What is a memo writing basically? The format of the memo writing, you have to learn it. I told you and explained it in very detail that what is memo writing basically, and what is the format of the memo writing. Okay, first is a first is a to, from, date and subject. These are all the important components of the memorandum. To, you have to write here, which is going to be write memo to. You have to write the name here and also the designation here. From, if you are writing the person who is writing the memo, you have to write the name of the person here and also the designation here. And after that, you will write here the date. What is the date basically here? Okay. 8/12/2012. And then just remember the format of the date. What is the format of the date? First, you have to write month, then date, then comma, then 2012 or whatever the year. And you have to write here subject in concise, short, and clear words. Okay. Next, about the memo writing. We have to learn the introduction. A memo is a document that is generally short, focuses on a single topic, reports information, makes a request or recommendation, section includes specific form depending on the organization. Audience and purpose. Memos have twofold purpose. Good morning. They bring attention to the problem when they solve the problems. I think I told you it in a very clear manner. Audience and purpose. Audience and purpose. Parts of memo. Heading segment. मैंने बहुत डिटेल से कल आप लोगों को बताया heading segment क्या है. Heading segment follows a general format. General format to, from, date, subject. Make sure you address the reader by his or her correct name and job title. You might call the company president Maxie in an informal note, but Rita Maxwell present would be more appropriate for a formal memo. Be specific and concise in your subject line, for example, clothes. मैंने बताया कि था कि सब्जेक्ट जो है वो बहुत क्लियर मैंने भी आप लोगों ने लिखना है बहुत अच्छे तरीके से लिखना है आप लोगों ने ताकि वो करने वाले को वहीं पर क्लियर हो जाए. ओके, हेडिंग सेगमेंट मैंने आप लोगों को बता दिया था कि हेडिंग्स ही है इसमें. हेडिंग सेगमेंट जो है टू लीडर्स है माचा का जॉब टाइटल माचा का फॉर्म योर नेम एंड जॉब टाइटल डेट एंड कंप्लीट करेक्ट डेट आ जाएगा. ओके, सब्जेक्ट जो है व्हाट द मेमो इज अबाउट हाईलाइटेड इन सम वे. मेक श्योर यू एड्रेस द लीडर बाय हिज और हर करेक्ट नेम एंड जॉब टाइटल. Don't use the slang language, don't use the informal language, don't use a nickname, don't use a frankness there. If you are too close to the person that you have to write informal words, you are not allowed to write informal words in that memo writing. Is it clear to all of you students? Yes, is this slide too clear or want to ask anything about this slide class? Do tell me. Okay, clear. Next slide is about the opening segment. Last was the heading segment, but this is the opening segment. The purpose of memo is usually found in opening paragraph and includes the purpose of the memo.
A context in the problem and the specific assignment to task before indulging the readers with details and the context. Give the reader a brief overview of what the memo will be about. Choosing how specific your introduction will be depends on your memo plan style, including the purpose of the memo. Will help clarify the reasons the audience should read this document. The introduction should be brief and should be approximately the length of a short paragraph. Okay, opening segment is about totally about the passages and which is understandable, easy to understandable to the readers. You have to write, when you are going to write a memo, you have to you have to make a picture in your mind about the audience, which kind of audience you have in your reader going to write a memo, and which kind of readers there who will receive this memo. You have to choose a language to write a memo according to the mentality level of the readers and mental level of the audience and qualification of the, of course, qualification of the audience and qualifications of the readers. The purpose of memo is usually found in the opening paragraph and includes the purpose of the memo, the context and the problems and the specific assignment to task. Delving the reader with details and the context, give the readers a brief overview of what memo will be about. You have to write in first two lines of the paragraph, in the beginning lines of the paragraph, what you want from the, you have written to the person what you want to the person you are going to write the memo. Okay, you have to write in first two or three lines in very clear and concise manner. Choosing how specific your introduction will be depends on your memo style. Memo style, dream, memo strategy. I have told you yesterday that it all depend on the institution, or depend on the company, or depend on the hospital, what is the style he is giving you about the memo style. Okay, we start from here. Yes, do you want to ask any question, then tell me. You have to write in your inbox. Including the purpose of the memo will help clarify the reasons the audience should read the documents. The introduction should be brief and should be approximately the length of the short paragraph. Okay, here in the very simple language they are informing you that if you write, if you have to start the memo, after that, including the purpose of the memo help clarify the reasons the audience should read the document. Ke document ko kya karna chahiye, kis tarah se karna chahiye. The introduction should be brief. कहते हैं जो आप introduction को देने ही जा रहे हैं, आपने beginning lines में अपने जो है आपका starter जो है जिस तरह का भी आप start कर रहे हैं उसके memo को brief होना चाहिए, और तकरीबन जो है उसके length जो है एक short paragraph पे ही होनी चाहिए. ठीक है, if not more than a big paragraph or two or three paragraphs, you have to write to the point. Okay, to the point हम जो है वो हमारा बात करेंगे, क्योंकि ये बात नहीं चाहिए वो the point ही होना चाहिए. Is it clear to all of your students? इसमें बहुत ज़्यादा ज़्यादा आपने लिखने बैठे हैं, जो आंसर में बहुत ज़्यादा ज़्यादा लिखते हैं यहाँ पर. ठीक है जी, इसको पढ़ें साइड को 5 मिनट्स के लिए, जो समझ में आता है कुछ मिनट्स.
जी क्लास, अब आवाज आ रही है आप लोगों को? ओपन सेगमेंट मैंने पढ़ने के लिए दिया हुआ था आपको। नेक्स्ट जो है कॉन्टेक्स्ट में आ जाए तो कॉन्टेक्स्ट इज द इवेंट सर्कमस्टांस और बैकग्राउंड ऑफ द प्रॉब्लम यू आर सॉल्विंग। यू मे यूज अ पैराग्राफ और अ फ्यू सेंटेंस टू एस्टैब्लिश द बैकग्राउंड एंड स्टेट द प्रॉब्लम। ऑफन टाइम्स इट इज सफिशियंट टू यूज अ ओपनिंग ऑफ अ सेंटेंस टू कम्प्लीटली एक्सप्लेन द कॉन्टेक्स्ट सच एज थ्रू मार्केट रिसर्च एंड एनालिसिस इंक्लूड ओनली व्हाट यू रीड व्हाट योर रीडर नीड्स बट बी श्योर इट इज क्लियर। थैंक यू सीताराम जी। कॉन्टेक्स्ट में कहते हैं तो कॉन्टेक्स्ट इज अ इवेंट कहते हैं। कॉन्टेक्स्ट जो होता है वो इवेंट होता है, सर्कमस्टांस से कोई भी सर्कमस्टांस होता है, बैकग्राउंड होता है, प्रॉब्लम यू आर सॉल्विंग आप जो सॉल्व करें प्रॉब्लम। यू मे यूज अ पैराग्राफ और अ फ्यू सेंटेंस टू एस्टैब्लिश द बैकग्राउंड कहते हैं। एस्टैब्लिश करना होता है अपने बैकग्राउंड को एंड स्टेट द प्रॉब्लम, प्रॉब्लम को अपने स्टेट करना होता है। Often times it is sufficient to use the opening of a sentence to completely explain the context such as through market research and analysis include on what you need and needs but be sure it is clear। कहते हैं कॉन्टेक्स्ट में आपने क्या लिखना होता है, सर्कमस्टांसेस जितने भी होते हैं आपके बैकग्राउंड, जो प्रॉब्लम आपको होता है वो लिखना होता है, जो प्रॉब्लम सॉल्विंग होता है वो लिखना होता है। फॉर एग्जाम्पल जी अब हम ले लेते हैं just I want to give you an example of a sale, clearance sale, okay, clearance sale with 50% of service shoes, yeah, for style of shoes, metro shoes, more than anyhow, style of shoes ko le lete hain, theek hai, if I am the manager of the company, okay, of style of shoes, I want to write a memo to all my chain of the actually it's a chain of the shoes, style of shoes, ठीक है। अब ये चेन जो बनी हुई है जितने भी मैनेजर्स हैं अपनी अपनी कंपनीज के, जो भी हेड हैं, सुपरवाइजर हैं अपने अपने ब्रांच के, मैं तमाम ब्रांच को एक मेमो लिखूंगी, ठीक है, उन कंपनी हेड्स को, ठीक है, एज अ मैनेजर ऑफ द कंपनी एंड द मैनेजर ऑफ द कंपनी आई एम गोइंग टू राइट अ मेमो टू ऑल द सुपरवाइजर्स और ऑल द मैनेजर्स ऑफ द ब्रांच, ठीक है, ब्रांच मैनेजर्स भी होते हैं ना, ब्रांच मैनेजर्स को मेमो लिख रही हूँ जिसमें मैं लिख रही हूँ कि यू हैव टू स्टार्ट द क्लियरेंस सेल और विद द 50% ऑफ ऑन इंडिपेंडेंस डे। इंडिपेंडेंस डे जो है 50% ऑफ होगा, लेकिन 50% ऑफ किस पे होगा, हम जो 1000 से या 1500 से कम रेट के जूते हैं सिर्फ उन पर होगा 50% ऑफ, ठीक है, 1000 से नीचे वाले जूतों पर होगा या 1200 से जो नीचे वाले जूते हैं सिर्फ उन पे होगा, जो ज़्यादा वाले हैं मतलब लाइक जो 1800 का है हमारे पास शूज़ हैं या फिर हमारे पास 2000 के हैं, 2200 के हैं, 3000 के हैं, 5000 के हैं, उन पर 50% ऑफ नहीं होगा। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? देन आई हैव टू राइट अ मेमो to all the branch managers, okay, to all the supervisors of the branch, ठीक है जी, इस तरह से करना है आपको। The context is the event कहते हैं, context जो होता है वो event होगा, circumstances भी सारे उसमें mention कर दिए हैं, background में mention कर दिया है, ठीक है, कि super clearance sale किसकी वजह से हुई है, 14 अगस्त की वजह से हुई है, ठीक है, लेकिन आपको पता है सेल में सब चीज़ें जो होती हैं वो सही नहीं होती, clearance sale भी जो होती है इनकी, ठीक है, उसमें क्या होता है कि वो कहते हैं ये 11 नंबर यहाँ नहीं बिकता उनका, ज़्यादातर ये होता है शू की, जो मैं एक्सपीरियंस अपना शेयर करना चाह रही हूँ, ठीक है, 11 नंबर बहुत बड़ा साइज होता है वो नहीं होता यहाँ पर, ठीक है, मीडियम साइज़ के सारे जूते बिक जाते हैं, यहाँ बहुत छोटा साइज छोटा पॉइंट होता है वो नहीं उनका सेल आउट हुआ होता, तो वो सेल में ऐसे ही जूते होते हैं, वो कहते हैं उसमें कहते हैं ये वाइट है इसमें ब्लैक कलर मिल जाएगा, वो कहते हैं नहीं जी ब्लैक कलर लेना है तो आपने ये 2200 वाला जूता पड़ा हुआ है हमारे पास, ठीक है, तो इसमें सिर्फ जो है 700 की ये सेल जो है, 800 अगर आपको ऑफ हो गया 800 का है तो सिर्फ इसमें यही नंबर है, यही साइज है, यही जूता है, अगर लेना है तो आप ले लें, ठीक है। यू मे यूज अ पैराग्राफ फॉर अ फ्यू सेंटेंसेस टू एस्टैब्लिश द बैकग्राउंड एंड स्टेट द प्रॉब्लम।
Often times it is sufficient to use the opening of a sentence to completely explain the context, such as through market research and analysis. Include only what your readers need, but be sure it is clear. The context is the event, कहते हैं context पे होता है, event होता है, circumstance और background भी उसमें लिखते हैं, problem solving क्या है वो भी हम लिखते हैं. You may use a paragraph of few sentences to establish the background. कहते हैं अगर आप background वहाँ पे लिखना है आप लोगों ने, ठीक है. जिस तरह मैं आप लोगों को बता रही थी कि if I am going to write a memo about going to write the memo to the students that they are late, ठीक है, तो क्या लिखेंगे, to all students of Sharma Nursing College. From the management of the Sharma Nursing College, the principal, or आगे date आ जाएगा, subject आ जाएगा, on the regularity and punctuality of the students. ठीक है, subject भी आ गया. It is observed that the students, ये क्या है, ये उसका background है. ठीक है, थोड़ा सा हम लोग उनको बता रहे हैं. ठीक है, it is concern about all. It is observed that the students of the Shara, most of the students of Shara Nursing College are late or came into college on late hours and they bump the classes. Okay, that's why it is informed to all students. Okay. Often it is sufficient to use the opening of a sentence to completely explain the context, such as through market research and analysis. ठीक है, market research की बात करें तो हम लोग जो है वो उसमें कर सकते हैं, लेकिन जिस तरह से मैंने कहा था market research and analysis, अगर ये है मैम, अगर ये है कि student के it is observed that the most of the students came in too late in college, तो वो सारा background उसमें लिखेंगे कि ये हम लिखने क्यों जा रहे हैं. Clear? But be sure it is clear. कहते हैं कि याद रखें कि ये clear होना चाहिए. Context summary segment आ गया जी. आप उनका summary segment में क्या होगा? If your memo is longer than a page, कहते हैं आपका memo sometimes जैसे भी होता है, कोई हमारी problem जो होती है वो लंबी होती है, होती है तो ये एक ही topic पे है लेकिन लंबी होती है. If your memo is longer than a page, कहते हैं अगर आपका memo जो है वो longer है than a page, एक page से, you may want to include a separate summary segment. तो separate summary segment होना चाहिए. However, this section not necessary for short memos and should not take up space. कहते हैं however this section not necessary, कहते हैं जरूरी नहीं है कि ये section जो है for short memos के लिए हो, should not take up space के इसके पास ज़्यादा हो. This segment provides a brief statement of the key recommendations you have reached. ठीक है, these will help your readers understand the key points of the memo immediately. This segment may also include references to methods and sources you have used in your research. जी, ये slide जो है classes को 5 मिनट के लिए पढ़े, फिर मैं आपको बताती हूँ कि इसमें क्या लिखा हुआ है और आप लोग भी पहले इसको समझे कि लिखा क्या हुआ है. ठीक है, और आप लोगों ने मुझे ये बताना है कि क्या लिखा हुआ है summary segment में, क्या लिखेंगे हम लोग. पढ़ें इसको बैठ के ज़रा 5 मिनट्स के लिए.
लाहौर में तो बहुत अच्छी बारिश हो रही है, बहुत तेज बारिश हो रही है। व्यू लेके मेरा दिल चाह रहा है मैं आपको सेंड करूँ यहाँ पर। बारिश का इतनी तेज बारिश है, ओ हो लाहौर में तो। आप एसएनसी में नहीं है लेकिन मैं इस वक्त एसएनसी आईटी लैब से ही बात कर रही हूँ, ठीक है। तो इसलिए मैं शेयर करना चाहती थी कि काफी बारिश हो रही है यहाँ पर। ओके, क्या कहते हैं कि अगर आपको मेमो राइटिंग ही करनी है, मेमो राइटिंग जो है वो आप लोगों का लॉन्ग है, ठीक है, लॉन्ग मेमो राइटिंग जो है आपको करनी है उसमें, जी। कहते हैं कि अगर जो है बहुत लॉन्ग हो गया आप लोगों के पास मेमो राइटिंग जो है, ठीक है, समरी सेगमेंट होता है आप लोगों के, आप लोगों के पास आपकी समरी राइटिंग होता है वहाँ पर, इफ यू मेमो इज लॉन्गर देन अ पेज यू मे वांट टू इंक्लूड अ सेपरेट समरी सेगमेंट। सेपरेट समरी सेगमेंट होता है उसमें, हाउएवर दिस सेक्शन इज नेसेसरी फॉर शॉर्ट मेमोस एंड शुड नॉट टेक अप स्पेस। कहते हैं इसमें स्पेस होनी चाहिए। दिस सेगमेंट प्रोवाइड्स अ ब्रीफ स्टेटमेंट ऑफ द की रिकमेंडेशंस यू हैव रीच्ड, ठीक है, की रिकमेंडेशंस जो है वो आप इसमें लिख देंगे। दिस हेल्प विल हेल्प यू रीडर अंडरस्टैंड द की पॉइंट्स ऑफ द मेमो इमीडिएटली। कहते हैं समरी राइटिंग स्टेटमेंट में क्या होता है कि पूरी तौर पर जो है वो मेमो राइटिंग में समझ लेते हैं। दिस सेगमेंट में आल्सो इंक्लूड रेफरेंसेस टू मेथड्स एंड सोर्सेज यू हैव यूज्ड इन योर रिसर्च के सर्च में जो है वो यूज करना पड़ता है इसको। क्लियर टू एवरीवन, ठीक है। समरी राइटिंग इसलिए होता है, हाँ जी, समरी राइटिंग इस वजह से होता है कि समरी राइटिंग में ये होता है कि आप लोग इजी टू अंडरस्टैंड जो है वो सारा कुछ लिख सकते हैं, उसमें कोई भी मुश्किल नहीं होती आप लोगों को लिखने के लिए, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है वो आप लोग इसमें लिख सकते हैं। वो जो है रीडर के लिए बहुत इजी टू अंडरस्टैंड हो जाता है, उसमें कोई भी मुश्किल जो है उनको पेश नहीं आती, कुछ भी नहीं किया जा सकता। जी नेक्स्ट डिस्कशन सेगमेंट, डिस्कशन सेगमेंट तो मेरे पास है, ट्रेनिंग सेगमेंट है। चलो जी इसको जो है डिस्कशन सेगमेंट को हम इंशाल्लाह कल स्टार्ट करेंगे क्योंकि ये काफ़ी लंबा हो जाएगा। मैं अब आप लोगों की अटेंडेंस दे देती हूँ, ठीक है। अब अटेंडेंस आप लोग दे दें, लास्ट 10 मिनट्स हैं। मैं जरा अटेंडेंस शीट दे दूँ, ओके।
स्टूडेंट्स, अभी आपकी डेट शीट अनाउंस नहीं हुई, यहाँ पर वाइवास हो रहे हैं हमारे पोस्टल एंड फाइनल ईयर के जो है वाइवास हो रहे हैं। यहाँ पर मैं आपको साथ साथ अपडेट्स देती रहती हूँ ताकि सब स्टूडेंट्स को जो है वो अच्छे तरीके से पता चलता रहे। ठीक है, वो जो है यहाँ पर हो रहे हैं स्टूडेंट्स के वाइवास हो रहे हैं पोस्टल एंड के, अभी फाइनल ईयर के वाइवास की डेट शीट नहीं आई है। ठीक है, लेकिन ये है कि जो पोस्टल एंड फाइनल ईयर है, कल एक वाइवा हो गया था उनका, आज उनका ऑफ है आपका, इंशाल्लाह उनका वाइवा हो जाएगा। ठीक है, तो उनका जब कल वाइवा होगा तो उनके 3 या 4 वाइवाज ही आई थी, कितने ही हैं। ठीक है, तो वो सारे हो जाएंगे बच्चों, इसलिए मैं आपको कन्फर्म करती रहती हूँ, आपको अपडेट करती रहती हूँ बेटा, ताकि आप लोग जो हैं वो इस चीज़ का ध्यान रखेंगे हमारे भी पेपर होने हैं। ठीक है, इस तरह से प्रमोट नहीं किया जाना 15 सितंबर से, तो वैसे ही कहने की क्लासेस जो है वो शुरू हो जानी है और सारी जो है आप लोगों का वो होने शुरू हो जाएंगे। ठीक है, तो इस वजह से आप लोगों को कहना है कि आप लोग जो है उस चीज़ को देख के रखें, ध्यान में रखें इस चीज़ को कि आप लोगों ने ये काम करना है। ओके, अपनी जो है सेकेंड ईयर की भी तैयारी रखें, नहीं थर्ड ईयर की भी तैयारी रखिए अपनी आप लोग जी। 1 सितंबर से इंशाल्लाह बुला लें कि फर्स्ट नहीं तो 15 सितंबर से, अभी सेकेंड ईयर ऑफ कोरोना भी कहने के सेकेंड ईयर ऑफ कोरोना भी एक्सपेक्टेड है, अल्लाह ताला रहम करे अपना।
खास रहम करें पाकिस्तान के ऊपर, क्योंकि पाकिस्तान के पास कुछ भी नहीं है सिर्फ अल्लाह की रहमत के सिवा, और कुछ भी नहीं है। अगर बच्चे हुए हैं पाकिस्तान के, सिर्फ अल्लाह की रहमत की वजह से बच्चे हुए हैं, दुआओं की वजह से बच्चे हुए हैं, अपनी इबादतों की वजह से बच्चे हुए हैं। इसलिए कुरान पाक रोज खोल के बच्चों घर में पढ़ा करें। कुरान पाक को देखना, उसे खोलना ही बहुत बाबरकत है, ठीक है। तो आप लोग भी कोशिश किया करेंगे, जरूर पढ़ा करें उसको, खोला करें आप लोग उसको, ठीक है। मैडम से कब तक मुलाकात हो? सही है, तो फिर जी।